इस लड़की ने एक नया हेयर ड्रायर खरीदा, लेकिन जब उसने उसे चलाकर देखा तो उसका चेहरा उड़ते उड़ते बचा। और टेस्ट करने के लिए उसने पहले अपने ही बालों पर चलाया, लेकिन जैसे ही उसे इसके पावर का पता चला वह तुरंत इसे दिखाने के लिए अपने दोस्त की चादर ही उड़ा दी, जिसके बाद उसने इसे अपनी दोस्त के चेहरे पर ही मार दिया ताकि उसकी नींद खत्म हो जाए। फिर तो हद ही हो गई, दरवाजे पर आए मेहमान पर भी सीधा निशाना साध दिया और बिना किसी वजह के अगला शिकार टॉयलेट बन गया, जिसकी सभी छींटे उसके चेहरे पर ही पड़ गई। तभी उसके कपड़े गीले हो गए, तो जाहिर है उन्हें सुखाने के लिए भी हेयर ड्रायर का इस्तेमाल किया। दोपहर के खाने के दौरान भी इसका पागलपन चलता रहा। नूडल्स खाने की बजाय उसके नाक में ही चिपक गए।